तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप इन्फिनॉट 50X 5G प्लस फ़ोन के आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं, मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है तो इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन कर देंगे तो आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। ऐसे और कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप इन्फिनॉट 50X 5G प्लस के फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको आना अपन फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद आपको नीचे यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर मीडिया को फुल कर लेना है। इससे भी आपका आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाता है। तो इस सेटिंग को करने के बाद आपको बैक आना है। ऊपर सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा, आपको सर्च करना है मोनो ऑडियो पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आने के बाद यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है। मैंने इसको ऑन किया था। यह सेटिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग होता है। इस सेटिंग को आप ऑन कर देंगे तो आपका इन्फिनॉट 50X 5G प्लस का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो इस सेटिंग को करने के बाद आपको नीचे आना है। यहाँ पर नीचे आने के बाद आपको सिस्टम पर क्लिक करना है। अब आपको डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक करना है। यदि आपको डेवलपर ऑप्शन ने इनेबल करने आता है तो अबाउट फ़ोन में जाने के बाद बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। अब आपको नीचे आना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर नीचे आने के बाद आपको एक सेटिंग दिखाई दे रहा होगा, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है। यह बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग होता है आपका इन्फिनॉट 50X 5G प्लस फ़ोन का। तो यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होगा तो इसको ऑन कर लेना। इसको ऑन करने के बाद आपका साउंड 10 गुना बढ़ जाएगा। आपका स्पीकर फटा हो, चाहे आपके साउंड से बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, तब भी ठीक हो जाएगा। तो यही आपको 3 इंपॉर्टेंट सेटिंग करना है। उसके बाद आपका इन्फिनॉट 50X 5G प्लस का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। तो अदर कोई वीडियो चाहे तो आप कमेंट कर देंगे, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर